हेलो दोस्तों, मैं हूं आपका होस्ट एंड दोस्त टेक एज नो ड्रामा ओनली रियलिटी। सो फ्रेंड्स, आज आपको मैं एक प्रोडक्ट लेकर आया हूं, फायरबोल्ट ब्लेजेड ब्लूटूथ कॉलिंग स्मार्ट वॉच, लग्जरी प्रीमियम स्मार्ट वॉच एज ए रोलेक्स मॉडल। सो अब देखते हैं, इसकी बॉक्स पे 120 स्पोर्ट्स मोड्स है और पूरी मेटल बॉडी है। देन ब्लूटूथ कॉलिंग है, IP 120 स्पोर्ट्स मोड्स है और IP67 वाटर रेजिस्टेंट है। और क्या है, इसके पीछे स्लीप मॉनिटरिंग है, हार्ट रेट ट्रैकिंग है, ऑक्सीजन मॉनिटरिंग है और स्टेप काउंट है। सो फ्रेंड्स, अभी हम इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। वाव, देख सकते हैं एकदम प्रीमियम लुक। सो फ्रेंड्स, ये है स्मार्ट वॉच प्रीमियम फायरबोल्ट ब्लेजेड की तरफ से। स्टेनलेस एंड गोल्डन मिक्स है। सो यहाँ फायरबोल्ट लोगो है, बहुत ही अच्छी फिनिशिंग है, पूरी मेटल बॉडी है और 3 पुश बटन है यहाँ पे। और इसका स्क्रीन है 1.28 इंच स्क्रीन है इसकी। और इसे बाजू में रखते हैं। फिर देन बॉक्स के अंदर ये चार्जर है, मैग्नेटिक चार्जर है, USB टाइप। और ये जो है, ये स्ट्रैप्स रिमूव करने का है, पूरी प्लास्टिक बॉडी है ये पूरी। आप यहाँ से वॉच लगा के इसको रिमूव कर सकते हैं। ऐसा करके यहाँ पे इसमें करके आपको पिंस निकाल के आप स्ट्रैप को निकाल के छोटा बड़ा कर सकते हैं अपने हिसाब से। लेकिन ये स्टैंडर्ड नहीं है, प्लास्टिक बॉडी है, मे बी होगा। और क्या है बॉक्स के अंदर। सो फ्रेंड्स, एक्सक्लूसिव बोल्ट प्ले ऐप मेंबरशिप है। आप इसके स्कैन करें तो आपको मेंबरशिप और अवार्ड्स रिवार्ड्स मेंबरशिप स्कैन करते तो रिवार्ड्स मिलेंगे इस पर। देन और क्या है, ये वारंटी कार्ड है और यहाँ पे स्कैन करें तो आपको वो वॉच की वारंटी रजिस्टर कर लेना पड़ता। और ये यूज़र मैनुअल है। अब जो भी अगर वॉच के बारे में समझ में नहीं आता, यूज़र मैनुअल से आप सेटिंग कर ले सकते हैं अपने वॉच में। ये सरप्राइज़ है और मूवी टिकट है। ये मूवी टिकट फ्री है इसमें, अगर ये बुक माई शो में वोचर है। सो यहाँ पे स्कैन करें तो आपको बुक माई टी उसका। और एक गाना म्यूज़िक से एक ऑफ़र है। ये पे स्कैन करें तो आपको 3 मंथ्स तक फ्री म्यूज़िक सुन सकते हैं आप गाना.com पे। सो ये हो गया बॉक्स के अंदर क्या क्या चीज़ है। फ्रेंड्स, अब अभी वॉच के बारे में बात करते हैं। ये है स्मार्ट वॉच। इसकी बहुत ही अच्छी फिनिशिंग है और पूरी मेटल बॉडी है, एकदम रोलेक्स की टाइप मॉडल बॉडी है। बैक साइड देखें तो आपको यहाँ पे चार्जिंग पॉइंट्स देखने को मिलेंगे। यहाँ पे जो चार्जिंग पॉइंट है और यहाँ पे ये हार्ट रेट सेंसर है यहाँ पे। सो आप चार्ज कर सकते हैं। पूरी ट्रांसपेरेंट है, प्लास्टिक की है और ये पूरी मेटल है। सो फ्रेंड्स, आप यहाँ पे भी ऊपर के 2 भी पुशर्स है, ये ओनली पुशर्स है, आप ऑन ऑफ कर ले सकते हैं। सेम ये भी नीचे वाला भी सेम वही काम करेगा। ये है ऑक्रोन है। सो इसे अपन वॉच फेसेस भी चेंज कर सकते हैं रोटेट करके। सो देन यहाँ पे आप अगर नीचे से स्वाइप ऊपर करें तो आपको मैसेजेस पढ़ सकते हैं यहाँ पे। देन ऊपर से नीचे करें तो यहाँ पे शॉर्टकट्स है यहाँ पे। और बैटरी सेवर मोड है, कॉलिंग का ऑन ऑफ कर सकते हैं यहाँ पे। बैटरी टॉर्च लाइट है और यहाँ पे वाइब्रेशन मोड ऑफ ऑन करने का है। यहाँ पे ब्राइटनेस है, यहाँ पे सेटिंग्स है। और यहाँ पे आपको वेदर भी दिखेगा, अपडेट भी दिखेगा और बैटरी परसेंटेज भी दिखेगा आपको। ब्लूटूथ कनेक्टेड है सभी ऑप्शन दिखेगा। देन लेफ्ट साइड करें तो यहाँ पे मैसेजेस, स्टेप्स है, यहाँ पे मेनू बार है, ट्रैकिंग, हार्ट रेट, ऑक्सीजन मॉनिटर है, वेदर, शूटर, प्लेयर, ब्रीथ, गेम और फ्लैश लाइट और सेटिंग्स है। फिर देन इधर से राइट क्लिक स्वाइप करें तो ये वॉइस असिस्टेंट है
और यहाँ पे डायल पैड है, फ़ोन है या डायल रिसेंट कॉल, डायल पैड, कॉन्टैक्ट्स। देन यहाँ पे मॉनिटरिंग है, ट्रैकिंग इन्फॉर्मेशन है। यहाँ पे हार्ट रेट मॉनिटर है, वेदर है, शूटर है, लेयर है, ब्रीथ है, मेजर बीपी है और ऑक्सीजन लेवल है। सो इधर शॉर्टकट से है। सो फ्रेंड्स, वॉच की बात करें तो बहुत ही अच्छी लुक दिख रही है और इसके फीचर्स भी बहुत ही अच्छे हैं। सो फ्रेंड्स, अब बात करते हैं ऐप की। सो फ्रेंड्स, इसका ऐप का नाम द फिट बोल के एक ऐप है, आप प्ले स्टोर से आप डाउनलोड कर ले सकते हैं। सो फ्रेंड्स, इसका इंटरफेस ऐसा है। तो यहाँ पे पूरे फर्स्ट होम पे भी आपको स्टेप्स काउंटिंग, हार्ट रेट मॉनिटरिंग, स्लीप का और बीपी का और ब्लड ऑक्सीजन का, सो यहाँ पे चार्ट पूरी यहाँ पे दिखाई देगा। देन यहाँ पे आप वॉच का सिंबल है, वहाँ पे करें तो आपके वॉच का जो भी डेटा है यहाँ पे आपको मौजूद होगा। यहाँ पूरे वॉच फेसेस है, बहुत ही बेहतरीन वॉच फेसेस है। यहाँ पे 150-200 प्लस तक वॉच फेसेस है। आप जो भी पसंद आए तो यहाँ पे डाउनलोड कर ले सकते हैं। सो नोटिफिकेशन है, यहाँ पे सब नोटिफिकेशन आपको जो नोटिफिकेशन होना है ऑन कर लेना है। अब जिस के ऐप के नोटिफिकेशन आपको चाहिए वॉच पे, उसे ऑन कर लेना है। सो देन मैं फ़ोन, व्हाट्सएप और इंस्टाग्राम, व्हाट्सएप के नोटिफिकेशन ऑन कर चुका हूँ। देन यहाँ पे अलार्म है, आप अलार्म सेट कर ले सकते हैं। यहाँ पे शूटर है, कैमरा का वॉच से भी आप शूट कर सकते हैं। और फेवरेट कॉन्टैक्ट्स है यहाँ पे, अगर आप फेवरेट कॉन्टैक्ट्स ऐड कर लेना है, जस्ट ओनली 8 कॉन्टैक्ट्स ऐड कर ले सकते हैं यहाँ पे। सो आपके जो भी फ़ोन के कॉन्टैक्ट्स हैं यहाँ पे आपको डिस्प्ले हो गया जगह। देन यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है, यहाँ पे सेलेक्ट कर लेके यहाँ पे और डन पे क्लिक कर देना है। सो यहाँ पे सेव हो जाते। देन यहाँ पे डन पे क्लिक कर देना है। सो अपलोडिंग हो रहा है यहाँ पे। सो अपलोड हो गया है यहाँ पे। अगर 8 कॉन्टैक्ट्स ऐड कर ले सकते हैं। देन अदर्स पे देखते हैं, यहाँ पे टाइम फॉर्मेट है, यहाँ पे अब 12 आवर है और 24 आवर्स यूनिट सिस्टम पे, इम्पेरियल है, डू नॉट और एक मैट्रिक है। अब जो भी समझ में वो डू नॉट डिस्टर्ब भी है और रिमाइंडर मूव है। अगर ऑन करने तो ऑन कर ले सकते हैं, अगर ऑफ करने तो ऑन कर ले सकते हैं। कंटिन्यूस हार्ट रेट मॉनिटर है, अगर आप कंटिन्यूस रखना चाह रहे हैं 5 मिनट, 10 मिनट्स, 20-30 मिनट्स, जो कैसे जैसा बोले वैसे रखना चाह रहे हैं आप रख सकते हैं। और लैंग्वेज भी है, इंग्लिश है, आप लैंग्वेजेस यहाँ पे सेलेक्ट कर ले सकते हैं। यहाँ पे अब इतने सारे लैंग्वेजेस दिए। ऑटो लॉक 20 सेकंड है, 30 सेकंड तक लास्ट है। आप जो भी ऑटो लॉक से करना है कर ले सकते हैं। देन रीसेट भी है, अभी क्विक व्यू हो ताकि आप हैंड हिलाइज टाइम पे आपको डिस्प्ले ऑन हो जाता क्विक व्यू। अगर नहीं होना है तो आप ऑफ कर ले सकते हैं। और टाइम भी सेट कर ले सकते हैं, ये टाइम से ये टाइम को अपने को डिस्प्ले होने का है। और ड्रिंकिंग वाटर रिमाइंडर है, अगर ऑन करना है तो ऑन कर ले सकते हैं, अदरवाइज ऑफ कर ले सकते हैं। वेदर रिपोर्ट है, अगर वेदर रिपोर्ट का भी ऑन करना है तो ऑन कर ले सकते हैं, अगर ऑफ कर ले सकते हैं। फिजियोलॉजिकल साइकिल रिमाइंडर है, ऑन करना है तो ऑन कर ले सकते हैं, अगर ऑफ करना है तो ऑफ कर सकते हैं। और यहाँ पे वॉच फेसेस है, आप यहाँ पे सेलेक्ट कर ले तो वॉच फेसेस यहाँ पे आपको हो जाते हैं। यहाँ पे सो ऐसे चेंज कर ले सकते हैं। यहाँ पे वॉच फेस गैलरी है ना, इस पर क्लिक कर देना है तो यहाँ पे बहुत सारे वॉच फेसेस से अवेलेबल है। अब ये यहाँ पे कैटेगरीज वाइज भी है। न्यू वॉच फेसेस बोल के यहाँ पे ऐड करें, सो यहाँ पे दिख रहा है, यहाँ पे न्यू वॉच फेसेस रिकमेंडेड बोल के है, एंड आर्ट बोल के है, एंड फनी है। सो इसमें कैटेगरीज लगाए, बहुत ही अच्छी बात है। कलरफुल है, अगर जो आपको मोड है उस हिसाब से। मॉडर्न है, आप हिसाब से यहाँ पे चेंज कर ले सकते हैं। क्लासिक है और एक्टिविटी है, एक्टिविटी के हिसाब से यहाँ पे 3 है, क्लासिक के 1 है। सो और न्यू वॉच फेसेस यहाँ पे क्लिक करें तो यहाँ पे बहुत सारे और भी देते हैं, आप हिसाब से आप चेंज कर ले सकते हैं। रिकमेंडेड पे यहाँ पे क्लिक करें तो यहाँ पे बहुत सारे देते हैं, मगर फ़ायदे हैं। और यहाँ पे आर्ट पे भी ऐसे क्लिक करें तो यहाँ पे बहुत सारे देते हैं। और फनी पे क्लिक करें तो यहाँ पे बहुत सारे वॉच फेसेस देते। सो मैं एक वॉच फेसेस आपके आवाज़ से एक न्यू वॉच फेसेस में एक लगा के चेक करते हैं। देन यहाँ पे अप्लाई पे कर देना है तो अपने वॉचेस पे भी यहाँ पे आपको डाउनलोड होने का बताता है। यहाँ पे अपलोड हो गया है, यहाँ पे डाउनलोड फिनिश हो गया है। सो यहाँ पे
वॉच पे भी अपडेट होगा। सो ऐसे आप वॉच पे सब चेंज कर ले सकते हैं। देन अगर कस्टमाइज़ भी कर ले सकते हैं, यहाँ पे एडिट पे कर जाके यहाँ पे कस्टमाइज़ कर ले सकते हैं और अपने गैलरी में ये गैलरी से चूज़ भी कर ले सकते हैं। गैलरी सेलेक्ट कर लेना है, जो भी आपको समझ में आए सो यहाँ पे क्रॉप कर लेके यहाँ पे ऊपर राइट क्लिक कर देना है। देखिए फर्स्ट ऑफ ऑल ऐसा दिखेगा यहाँ पे। अगर टाइम पोजीशन आपको चेंज करना है तो चेंज कर ले सकते हैं, एबो या बिलो टेक्स्ट कलर भी चेंज करना है तो चेंज कर ले सकते हैं। देन यहाँ पे सेव बटन पे कर देना है। यहाँ पे स्विचिंग बैकग्राउंड हो जा रहा है, आप थोड़ी देर में आपको बैकग्राउंड स्विचिंग करके दे देगा। सो हो गया है, वॉच पे भी अपडेट हो गया। तो ऐसे ही आप वॉच पे से चेंज कर ले सकते हैं बहुत ही आसानी से। सो फ्रेंड्स इसकी बैटरी लाइफ अप टू से 7 डेज है, और आपको अगर ब्लूटूथ कॉलिंग यूज़ करना है तो 3 डेज आ जाता। अगर नॉर्मल वॉच यूज़ करना है तो आपको 7 to 10 डेज तक आपको बैटरी लाइफ दे देती। बहुत ही अच्छी है, इसमें प्राइस रेंज में बहुत अच्छी बात है, बहुत अच्छा है। और यहाँ प्रोफाइल है अगर आपको 7 तो। सो फ्रेंड्स अभी इसके कॉलिंग की टेस्ट कर लेते हैं। रिसेंट कॉल है, डायल करने మీరు డయల్ చేసిన నంబర్ సరైనది కాదు। तो यहाँ पीछे के साइड स्पीकर से यहाँ पे నంబర్ని చెక్ చేసుకోండి। आपने द्वारा डायल किया इनवैलिड। प्लीज चेक द तो नंबर यू फ्रेंड्स हैव यहाँ डायल्ड। है स्पीकर इसकी, यहाँ पे एक स्पीकर है यहाँ पे है, और यहाँ पे माइक है इधर। सो आप बात भी कर सकते हैं स्पीकर से और माइक से। सो कॉल भी रिसेंट से कॉल भी कर सकते हैं। टेस्ट कॉल कर रहा हूँ। మీరు డయల్ చేసిన देखिए నంబర్ इसकी आवाज़ సరైనది बहुत ही కాదు। काफ़ी अच्छी है, आराम से డయల్ बोल చేసిన लीजिए, నంబర్ని बात कर చెక్ सकते हैं। చేసుకోండి। आपने द्वारा डायल किया गया नंबर अमान्य है, कृपया। सो ये कॉलिंग की है, अगर मैसेजेस भी आराम से आप पढ़ सकते हैं। देखिए थैंक यू फॉर कॉल, सो आराम से पढ़ ले सकते हैं। डिस्प्ले 1.28 इंच HD डिस्प्ले है। हाथ पे पहने वाली एकदम लग्जरी स्मार्ट वॉच, एक लग्जरी लुक भी है आपको भी, रोलेक्स टाइप आप देख सकते हैं। तो मैं ऑलरेडी स्ट्रैप्स 2 निकालना पड़ा जो बहुत ही लूज था। सो अब अपन इसे हार्ट रेट मॉनिटर चेक करते हैं। मैं ऑन कर चुका हूँ। तो यहाँ बैक साइड में लाइट भी ब्लिंक होती ग्रीन कलर। तो 71 बीपी हो मेरी। सो वेदर भी है, शूटर है, और रीते मेज़र बीपी भी कर सकते हैं अपन। टैप करूँगा, अभी स्कैन हो रही है। सो 120 पे 175 नॉर्मल है। देन ऑक्सीजन लेवल भी चेक कर लेते हैं। %97 है। सो क्या वॉच है, एकदम प्रीमियम लुक, बिल्ड क्वालिटी बहुत बेहतरीन है, एकदम लग्जरी टाइप स्मार्ट वॉच है। आप देख सकते हैं एकदम प्रीमियम लुक है इसके। जो वॉच फेसेस है, मेरे 8 और वॉच फेसेस बहुत ही पसंद है। देखिए एकदम इसके वॉच फेसेस से आप प्रीमियम लुक देख सकते हैं। बिल्ड क्वालिटी बहुत ही अच्छा है। एंड इसमें गेम्स भी है, आप आराम से गेम्स भी खेल सकते हैं। इसमें 2 इनबिल्ट गेम्स ये एक, और एक गेम यंग बर्ड बोल के 2048 गेम्स है। अगर बोर मारा तो आप यहाँ से गेम भी खेल सकते हैं। सो फ्रेंड्स ये था एक फायरबोल्ट की तरफ से ब्लेजर स्मार्ट वॉच। सो फ्रेंड्स आपको कैसा लगा, अच्छा लगा तो लाइक और शेयर करिए, कमेंट करिए। अगर इस वॉच के बारे में कुछ डाउट्स है तो आप पूछ सकते हैं आराम से, मैं उसका रिप्लाई दे दूँगा कमेंट में। सो फ्रेंड्स अगर पसंद आया तो आप खरीद सकते हैं। मैं ये 3500 में खरीदा चुका था। अभी कभी 3000 भी हो रहा है ये वॉच का, कभी 3800 भी हो रहा है, कभी 3500 भी हो रहा है। मैं डिस्क्रिप्शन में इससे लिंक दे दूँगा। फ्लिपकार्ट से खरीदा था मैं। सो 1 मंथ हो चुका है मैं यूज़ करने लगे। बहुत ही अच्छी स्मार्ट वॉच है। अभी भी 35% आपको यहाँ पे बैटरी का भी
इंडिकेट करता है। अगर आपको 7 to 10 डेज का बैटरी लाइफ दे देगा आप ब्लूटूथ कॉलिंग यूज़ करें तो। अदरवाइज स्मार्ट वॉच के ऐसे ब्लूटूथ कॉलिंग ऑफ करके यूज़ करें तो 3 डेज से मैक्सिमम दे देगा आपको, बहुत ही अच्छी बैटरी लाइफ दे देगा आपको। सो फ्रेंड्स फिर मिलते हैं ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो से, आपसे शेयर करते रहेंगे। फिर मिलेंगे, जब तक टेक केयर, बाय बाय। अपने ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो से आपसे शेयर करते रहेंगे। अगर अब तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करें तो सब्सक्राइब कर लिए, बेल आइकन क्लिक करें। टेक केयर, बाय बाय। अपना ख्याल रखिए, दोस्तों भी ख्याल रखें।